अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुजाहिद फ्रॉम नवीद गेम। आज हमारे साथ टॉपिक जो है वो बड़ा स्पेशल टॉपिक है आईफोन 14 प्रो मैक्स। ये आज ही लॉन्च हुआ है ऑन 17 को। सो ऑन द फर्स्ट डे इट्स अवेलेबल एट नवीद गेम्स और इसमें ये नया कलर भी अवेलेबल है। आई लेटेस्ट कलर जो है डीप पर्पल कलर इन आईफोन 14 प्रो मैक्स में डीप पर्पल कलर ये नया कलर है। अगर इसके स्पेक्स पे हम बात कर ले तो डिस्प्ले सुपर रेटिना XDR और स्क्रीन जो है 6.7 इंच स्क्रीन है, फुल ओलेड डिस्प्ले, A16 बायोनिक चिप, कैमरा जो है 48 मेगापिक्सल कैमरा और वीडियो रेजोल्यूशन जो है वो 4K at 60 FPS वीडियो रिकॉर्डिंग आपको दे रहा है। तो ये इसकी स्पेक्स हो गए और ये हमारी आईफोन 14 प्रो मैक्स द लेटेस्ट कलर डीप पर्पल। इसमें नया कलर आया है डीप पर्पल कलर इन आईफोन 14 प्रो मैक्स। नाउ इट्स अवेलेबल at Naveed Games. Thank you. Take care.